नमस्कार दोस्तों, कंप्यूटर ट्रिक चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैं आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि अपने नाम के रिंगटोन को नेट से कैसे डाउनलोड करते हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जब आप वीडियो देख रहे हो तो नीचे सब्सक्राइब का एक बटन होगा, उस पर आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो अपने नाम के रिंगटोन को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप कोई ब्राउज़र को ओपन कर लें और यहाँ टाइप करें FDMR स्पेस के बाद जिस नाम का रिंगटोन डाउनलोड करना है वो नाम यहाँ पे टाइप करें। तो मैं अभिषेक के नाम का डाउनलोड करूँगा। इसे यहाँ से गो करें तो ये जो सेकंड लिंक है उस पर क्लिक करें। आप चाहें तो इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं, पर मुझे ये पसंद है तो मैं इसे ओपन करूँगा और इसे नीचे करें और ये जो डाउनलोड का बटन है उस पर क्लिक करें। मिस्टर अभिषेक जी, प्लीज मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। पिक अप योर फोन। मिस्टर अभिषेक जी, प्लीज पिक अप योर फोन। तो मैं इस रिंगटोन को यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। तो मैं इस पे जैसे ही क्लिक करूँगा ये मैं डाउनलोड हो जाएगा। मिस्टर अभिषेक जी, प्लीज पिक अप योर फोन। तो यहाँ आप देख सकते हैं मेरा रिंगटोन डाउनलोड हो चुका है। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और अपने मेल बॉक्स में हमारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।